क्या हाल है दोस्तों, मैं हूँ इलेक्ट्रीशियन और आज देखिए हमारे पास रिपेयर होने आया है ये गीज़र समर कूल का 25 लीटर में। तो इसमें दिक्कत क्या थी, देखिए ये देखिए इसकी दिक्कत ये है। इसमें मेन दिक्कत ये देखिए, इसके सारे पाइप ये गल के टूट गए थे, यहाँ से भी गल गए थे, ये देखिए सारा कुछ इसका गल गया था। तो इसे हम ठीक करवाते तो भी ज़्यादा खर्चा आ जाता, तो इसलिए हमने इसमें पूरी की पूरी असेंबली जो इसकी है, इसमें देखिए नई असेंबली फिट कर दी है। ये नई असेंबली मार्केट में आसानी से उपलब्ध हो जाती है। तो ये 6 छेद में था, हमने फिट करके इसमें नया एलिमेंट भी डाला है। देखिए एलिमेंट भी इसमें पुराना था और इसके देखिए आसानी से कनेक्शन करके हमने इसे फिट कर दिया है। तो इसी तरह की वीडियो देखने के लिए लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरे यार।